जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। मैं योगेश कुमार आज आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज मैं ये वीडियो लेकर के आया हूं आपके टाइपिंग से रिलेटेड डाउट क्लियर करने के लिए। तो फ्रेंड्स, शुरुआत करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन कि कीबोर्ड कौन सा मिलेगा। आपको वो कीबोर्ड मिलेगा जो उस टाइपिंग सेंटर में अवेलेबल होगा। जब मैंने टाइपिंग दी थी तो वहां पे डेल, एचपी और लॉजिटेक तीन कंपनी के ज्यादातर कीबोर्ड थे। जब आप लोग टाइपिंग की शुरुआत करते हो तो आपको सबसे पहले 5 मिनट का या 10 मिनट का टाइम दिया जाता है, जिसमें आप लोगों को ये बोला जाता है कि आप अपना कीबोर्ड अच्छे से चेक कर लो। अगर किसी को कोई गड़बड़ लगती है तो आप कीबोर्ड चेंज करवा सकते हो। आप वहां पे टाइपिंग करके देखना और आपको लगे कि कीबोर्ड खराब है तो आप उसको चेंज करवा लो, ताकि आपको कभी ये भ्रम ना रहे कि मैं टाइपिंग में कीबोर्ड की वजह से फेल हो गया। तो और फ्रेंड्स, मैं आपको हमेशा बोलता हूं कि आप कम से कम 3 से 4 टाइप के कीबोर्ड पे प्रैक्टिस करके जाओ, ताकि आपको हर टाइप के कीबोर्ड पे कंफर्टेबल महसूस हो और आप अच्छे से टाइपिंग कर पाओ। अब बात करते हैं फ्रेंड्स, जब आप टाइपिंग सेंटर में जाते हो, फ्रेंड्स जब आप टाइपिंग टेस्ट देने के लिए एग्जाम सेंटर में जाते हो तो फ्रेंड्स वहां पे 30 के बैच में, यानी कि 30 कैंडिडेट्स के बैच में आपसे टाइपिंग करवाई जाती है। बाकी लोगों को बाहर बैठाया जाता है। 30 लोगों को इकट्ठा करेंगे, आपका टाइपिंग टेस्ट लिया जाएगा, आपसे सिग्नेचर करवा के आपको बाहर बैठा देंगे। रिजल्ट हाथों हाथ नहीं आता है, रिजल्ट आने में टाइम लगता है और वो कम से कम 20 दिन या 1 महीने के बाद ही आता है। तो फ्रेंड्स, जब आप लोग टाइपिंग करोगे टेस्ट के दौरान, तो फ्रेंड्स जब 30 लोगों के कीबोर्ड की आवाज आएगी तो आप लोग वहां पे नर्वस हो जाओगे। गारंटी लेता हूं 100% हो जाओगे। हर कोई हो जाता है फ्रेंड्स। मेरी 60 प्लस की स्पीड थी उस टाइम पे, लेकिन मैं घबरा गया था और स्पीड मेरी एग्जाम के अंदर 45-46 की ही आ पाई थी। अगर आपकी स्पीड 35 की है और अगर आप लोग सोच रहे हो कि मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, तो फ्रेंड्स ये आपका वहम है। आप इसको दूर करो, प्रैक्टिस करते रहो, स्पीड बनाओ एटलीस्ट 45 की, तब जाके आप लोग जो है 35 की स्पीड कर पाओगे। जब आप लोग क्वेश्चन पूछते हो तो मैं भूल जाता हूँ और मैं आप लोगों को वीडियो में नहीं बता पाता हूँ, इसलिए मैंने कुछ पॉइंट्स नोट आउट किए हुए हैं, तो मैं बता देता हूँ आपको। अगला पार्ट आता है बैक स्पेस का। फ्रेंड्स, बैक स्पेस सीएसएफ पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको बता देता हूँ। फ्रेंड्स, मैं सबसे पहले तो ये बता देता हूँ कि मैंने 4 टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई किए हैं। मैंने नोटपैड के अंदर भी टाइपिंग टेस्ट दिया है, एमएस वर्ड में भी दिया है टाइपिंग टेस्ट, और सॉफ्टवेयर में भी दिया है जहां पे बैक स्पेस काम ही नहीं करता, यानी कि सीआरपीएफ का। और एक ऐसे सॉफ्टवेयर में भी मैंने टाइपिंग टेस्ट दिया हुआ है जिसमें स्पेस दबाने के बाद बैक स्पेस काम नहीं करता। और फ्रेंड्स, मेरे चारों टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई थे, तो उम्मीद करता हूँ कि मेरे टिप्स आपके काम के होंगे। तो फ्रेंड्स, सीएसएफ के अंदर एमएस वर्ड में आपसे टाइपिंग करवाई जाती है। एक पेज आपको दिया जाएगा जो कि मैंने टेलीग्राम ग्रुप में डाल दिया है, और टेलीग्राम ग्रुप का नाम जो स्क्रीन पे आपको दिख रहा है, आप लोग टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो और उसमें आपको वो पेज दिखेगा। आप उसका प्रिंट निकालो फ्रेंड्स, और उसी से आप लोग टाइपिंग की प्रैक्टिस करनी शुरू कर दो, क्योंकि आपको ऐसा ही पेज मिलेगा। और फ्रेंड्स, उस पेपर के राइट हैंड साइड कॉर्नर में आपको स्ट्रोक्स दिए हुए हैं। फ्रेंड्स, इस पे मैंने डिटेल वीडियो बनाई थी, जो आप लोग ऊपर दिए हुए लिंक में से देख सकते हो। फ्रेंड्स, जो आपको पेपर दिया गया है वो आपको कंप्लीट टाइप नहीं करना है सिलेक्ट होने के लिए, या ऐसे कह सकता हूं कि आपको सिलेक्ट होने के लिए पूरा पेपर टाइप करने की जरूरत नहीं है। आपको केवल 1750 स्ट्रोक्स जो है, जो साइड में लिखा हुआ है, वहां तक आपको टाइप करना है, लेकिन विदाउट एनी मिस्टेक। फ्रेंड्स, अगर आपकी मिस्टेक होती है तो आप लोग अपनी स्पीड बढ़ाओ और जो स्ट्रोक है वो ज्यादा कर लो, यानी कि जितनी ज्यादा आप टाइपिंग करोगे, मिस्टेक कम करोगे, आपके सिलेक्शन होने के चांसेस हैं। 35 वर्ड पर मिनट की स्पीड ला पाना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो टाइपिंग कर लेंगे, और बहुत सारे लोगों का कॉन्फिडेंस भी टूटता होगा कि मेरी टाइपिंग नहीं है, मैं सिलेक्ट कैसे हो पाऊंगा। तो उनको एक बात बता देता हूँ फ्रेंड्स, बहुत सारे लोग होंगे, पोस्टें भी कम होंगी, लेकिन आपको तो एक ही सीट चाहिए ना, और वो सीट आपकी ही होगी अगर आप मेहनत करोगे तो। अब बात करते हैं फ्रेंड्स, आप वर्ड्स को काउंट कैसे करोगे। फ्रेंड्स, आपको सिंपल सी लैंग्वेज में बताता हूं। कीबोर्ड के जब आप लोग 5 बटन दबाओगे, स्पेस को हटा करके, एंटर को हटा करके, जब आप लोग 5 स्ट्रोक लगाओगे तो फ्रेंड्स आपका एक वर्ड माना जाएगा। स्पेस कभी भी टाइपिंग में काउंट नहीं होता है। फ्रेंड्स, आप लोग स्पेस दोगे तो टाइपिंग में काउंट नहीं होगा। अब बात करते हैं फ्रेंड्स की स्पेस सिंगल देना है या डबल देना है। पहली बात तो ये फ्रेंड्स कि आप लोग वो पेपर देख के ही समझ जाओगे कि यहाँ सिंगल स्पेस है या डबल स्पेस है। दूसरी बात, जब आप एमएस वर्ड में टाइप करते हो तो फ्रेंड्स अगर आप किसी वर्ड के बाद में एक स्पेस की जगह 2 स्पेस दे देते हो तो वो मिस्टेक में काउंट नहीं होते हैं। अगर आप लोग ज्यादा स्पेस देते हो तो मिस्टेक में काउंट होते हैं। अगर आपकी
अगर आपसे डबल स्पेस दे दिया जाता है एक आधी जगह तो कोई बड़ी बात नहीं है, वो मिस्टेक में काउंट नहीं होगा। अब बात नंबर 3, फ्रेंड्स जब आप लोग मिस्टेक करते हो, जैसे आपने एक वर्ड लिखा और उसमें मिस्टेक हो गई, तो फ्रेंड्स वो जहां तक लिखा है वहां तक ठीक नहीं माना जाएगा। फ्रेंड्स वो वर्ड पूरा ही गलत माना जाएगा और वो आपके टाइपिंग में काउंट नहीं होगा। फ्रेंड्स मिस्टेक्स जो है वो आप लोग कम से कम करने की कोशिश करो। फ्रेंड्स आप लोग बैक स्पेस का यूज कर सकते हो, लेकिन मैं कहता हूं कि अवॉइड करो, क्योंकि जब आप अवॉइड करोगे तभी आप लोगों की मिस्टेक कम होंगी और आपकी एक्यूरेसी ज्यादा आएगी। फ्रेंड्स ये मैं आपको बार बार बोल रहा हूं कि CSF में MS वर्ड में टाइपिंग होगी, बैक स्पेस काम करता है। अब बात नंबर 4, फ्रेंड्स जब आप MS वर्ड में टाइपिंग करोगे तो ऑटो स्पेलिंग करेक्शन, यानी कि अगर कोई सोच रहा है कि मैं कुछ भी टाइप करूंगा तो ऑटोमेटिक सही हो जाएगा, तो फ्रेंड्स स्पेलिंग या ऑटो करेक्शन का जो ऑप्शन है वो हटा दिया जाता है, यानी कि जो आप टाइप करोगे केवल वही टाइप हुआ मिलेगा आपको। फ्रेंड्स कुछ लोग मुझसे पूछ रहे हैं कि सर कितने लोगों की टाइपिंग एक साथ ली जाएगी, तो फ्रेंड्स 30 लोगों की ली जाएगी। और फ्रेंड्स टाइपिंग हर किसी को आती है, आप भी सीख लो। बाय द वे अगर आप लोग इस एग्जाम में टाइपिंग क्वालिफाई नहीं कर पाए तो भी फ्रेंड्स टाइपिंग से रिलेटेड गवर्नमेंट जॉब काफी हैं और उनमें आपको गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिलेगी। आप लोग थोड़ी सी तैयारी करोगे और टाइपिंग टेस्ट दोगे और आपका सिलेक्शन हो जाएगा। फ्रेंड्स आप में से किसी ने कमेंट किया था कि सर हमें लाइन का स्पेस कितना देना है, 1 लाइन का स्पेस देना है या 2 लाइन का स्पेस देना है, तो फ्रेंड्स आप उसकी टेंशन मत लो, वो फिक्स किया हुआ होता है उनका कि ऑटोमेटिक स्पेस कितना आएगा। और फ्रेंड्स आपकी सिर्फ टाइपिंग स्पीड काउंट करनी है, ये आपकी ड्राफ्टिंग काउंट नहीं कर रहे हैं कि आप कितना अच्छा लेटर तैयार करते हो, आपको टाइपिंग करनी है, आपको टाइपिंग स्पीड दिखानी है। टाइपिंग और रिटन एग्जाम से रिलेटेड मैंने काफी सारी वीडियो बनाई हुई है, जिनका लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप लोग डिस्क्रिप्शन में जाकर के या इस वीडियो की प्लेलिस्ट में जाकर के वो वीडियो देख सकते हो। अगर आप लोग CSF हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल 2019 के पार्टिसिपेंट है तो आपके लिए मेरे चैनल में अवेलेबल हर वीडियो आपके लिए बेनिफिशियल है, आप लोग उस वीडियो को एक बार जरूर देखें। तो फ्रेंड्स अगर आपको इस वीडियो में दी हुई इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे। जय हिंद दोस्तों।